दिशा पाटनी का हॉट वीडियो सोशल मीडिया पर आया नजर। हालांकि दिशा पाटनी का ये वीडियो कुछ लोगों को कुछ खास पसंद नहीं आया और नेटिजन्स ने दिशा पाटनी के इस वीडियो को डिसलाइक करते हुए कमेंट्स भी किए। मलाइका अरोरा ने सोशल मीडिया पर शेयर किया अपना ये वीडियो। इस वीडियो में मलाइका अरोरा इज लुकिंग स्टनिंग और वो शाहरुख खान के हिट सॉन्ग पर डांस करती दिख रही हैं। मलाइका अरोरा की इस वीडियो को सोशल मीडिया पर उनके फैंस बहुत पसंद कर रहे हैं। नेहा भसीन ने सोशल मीडिया पर शेयर किया अपना ये हॉट वीडियो विद कैप्शन नो रेस्ट फॉर द ग्लैम ब्रिगेड। नेहा भसीन टर्न्स फायर क्रैकर। हालांकि जहां नेहा भसीन के इस वीडियो को लोगों ने पसंद किया, वहीं कुछ ने इसे डिसलाइक भी किया। उर्फी जावेद नजर आई बारिश एंजॉय करती हुई। शॉर्ट से साड़ी में उर्फी जावेद का अंदाज लोगों को पसंद आया और उन्होंने उनके इस वीडियो को लाइक किया। हैव अ लुक। मंदना करीमी को सोशल मीडिया पर किया गया स्लैम। मंदना करीमी ने सोशल मीडिया पर बुर्के में अपना ये वीडियो शेयर किया, जिसके बाद इस वीडियो पर कमेंट करते हुए कुछ लोगों ने लिखा, शेम, डू नॉट डिसरिस्पेक्ट हिजाब लाइक दिस, एटलीस्ट थिंक वंस बिफोर डूइंग सच एक्शंस। वहीं दूसरे यूजर ने लिखा, यू शुड बी अशेम्ड ऑफ योरसेल्फ, बीइंग अ मुस्लिम यू आर मेकिंग फन ऑफ हिजाब, शेम ऑन यू, आई थिंक यू नो व्हाट अ डिसरिस्पेक्टफुल एक्ट यू डिड। इसका जवाब देते हुए मंदना करीमी रिप्लाइड, आई विश शूटिंग विद हिजाब वाज एज इजी एज दिस BTS, नो हेट्स, जस्ट बंच ऑफ पीपल मेकिंग अ फिल्म। जानवी कपूर के इस वीडियो को फैंस काफी पसंद कर रहे हैं। इस वीडियो को जानवी कपूर ने कैप्शन दिया, When you think you're killing it, but God has other plans for you। इस वीडियो में जानवी कपूर काफी फन मूड में दिख रही हैं। वहीं फैंस को भी उनका ये वीडियो काफी पसंद आया। वरुण धवन और मनीष पॉल ने दिया एक कपल को स्वीट सरप्राइज उनकी शादी में जाकर। दिल्ली में फिल्म प्रमोशन के बाद जब वरुण धवन और मनीष पॉल अपने होटल पहुंचे, तो उन्हें इस होटल में हो रही शादी के बारे में पता चला और दोनों निकल गए उस शादी में कपल को विश करने। ऐसे में कपल को विश करते हुए वरुण धवन सेड, I just want to wish you guys all the best for your wedding and hope you'll have a very, very happy life. And please stay safe. And आप दोनों please जुग जियो. Absolutely. रोज सुबह 8 से 12 बजे Zoom देखो, प्राइज जीतो।